हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। गायत्री विद्या मंदिर कानपुरा की ऑनलाइन कक्षाओं में आपका स्वागत है। जैसा कि हम पढ़ रहे हैं साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट्स। पहले आपको साउंड्स बताए थे सभी अल्फ़ाबेट्स के, फिर हमने कल एक ही साउंड्स जितनी भी है उसके कुछ एग्जाम्पल डिस्कस किए थे और आपको कुछ असाइनमेंट के रूप में मैंने वर्ड्स भी दिए थे। वो वर्ड्स आपको अपनी नोटबुक में नोट करने थे और उनका साउंड कैसे आता है वो आपको पढ़ने की प्रैक्टिस करनी थी। आई होप आपने होमवर्क किया होगा, क्योंकि होमवर्क बहुत कम बच्चों का आ रहा है, बाकी बच्चे देख नहीं रहे हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे देखें, इसी उम्मीद के साथ अपन आज की कक्षा को फिर शुरू करते हैं। आज हम एक ही साउंड को फिनिश करने के बाद ई की साउंड को देखेंगे। ये आपके सामने मैं ई की साउंड का असाइनमेंट रख रहा हूँ, इसको हम 1 बाय 1 डिस्कस करेंगे कि ई की साउंड कौन कौन सी होती है और उसका प्रोनाउंसिएशन क्या रहता है। लेट्स स्टार्ट। तो ई का जो पहला साउंड है वो है ए, जिसको आप पढ़ते वक्त कई बार ए पढ़ लेते हो, लेकिन उसको जब आपको वर्ड कैसे सामने आएंगे और ए कैसे पढ़ोगे, ई कहाँ पे आएगा, ये आपको देखना है इसमें। तो ए में देखो बीच में सब जगह ई आ रहा है, यही ई ए के रूप में पढ़ा जाएगा, लेकिन कब, जब ये बीच में आएगा, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। जैसे लिखा हुआ BED, ठीक है बच्चों। तो बी का जो साउंड रहेगा वो ब, ई का जो साउंड रहेगा वो ए, और डी का जो साउंड रहेगा वो ड। इसीलिए इसको यहाँ क्या पढ़ा गया, बैड। FED, ये क्या पढ़ा गया, फैड। RED, र, ए की मात्रा लग गई और ड, रेड। ये मैड, ये बैग। तो सब में ई की मात्रा लगने से वो ए की ध्वनि आ गई, और ए की ध्वनि आने से ब के ऊपर ए की मात्रा लग गई और वो बन गया बै, और जी को पढ़ा हमने ग। अब इसका असाइनमेंट देखो। अब देखते हैं ई जो साउंड है, इसका आई जो साउंड हमने अभी पढ़ा है उसके असाइनमेंट के बारे में। तो असाइनमेंट जो आपके सामने मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं, इनको आपको ठीक इसी तरह जैसे ही ऊपर वाले वर्ड्स लिखे हुए हैं ना, ठीक इसी तरह से आपको इन शब्दों को भी लिखना है। अब इनको कैसे पढ़ेंगे एक बार मैं जल्दी से आपको पढ़ के बता देता हूँ, फिर आप खुद प्रैक्टिस कीजिएगा इस प्रकार से। LEG, ये लेग, एग, बैल, टेल, येल, फैल, पैन, टैन, डैन, मैन, हैन, वैन, वेट, वेब, जैम, जेट, बैंड, लैंड, सैंड, रेंट, वेंट, बेस्ट, नेस्ट एंड टेस्ट। तो इन सब में हमने आई की मात्रा लगा के इन शब्दों को पढ़ा और इनका जो साउंड है जो मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया। नेक्स्ट ई का जो साउंड है वो है ई, जिसको आप बड़ी ई बोल सकते हो, जिसको आप साउंड देते वक्त थोड़ा जोर से बोलते हो, जोर दे के बोलते ई। तो जब भी किसी वर्ड में ई 2 बार आए, जब भी किसी वर्ड में ई और ए आए, तो इस प्रकार के जितने भी वर्ड होंगे जिनमें कि ई 2 बार आएगा और ई और ए भी आएगा, तब भी उसको हम इस दीर्घ ई के रूप में पढ़ेंगे, बड़ी ई के रूप में पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला वर्ड HERE। देखिए बच्चों 2 बार ई आ रहा है ना। तो हमने यहाँ पर इस H को ह पढ़ा, ई को बड़ी ई पढ़ा और आर को र पढ़ा। तो इसको पढ़ेंगे हियर, इसको पढ़ेंगे हियर। तो ही के ऊपर जोर लगाया हमने, हियर। ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है THESE। तो ये हो गया द के साथ हमने TH को द पढ़ा, द के साथ हमने ई लगाया, क्योंकि ई 2 बार आया है, एक आगे एक पीछे, तो बड़ी ई लगा दी हमने। तो ये दीज, दीज। द को ई लगा के साउंड थोड़ा सा प्रेस करके बोल रहे, दीज। नेक्स्ट है GENE, ये ज हो गया। मैंने कहा था जी की 2 साउंड है, ग और ज। तो यहाँ पर इस जी की जो साउंड है वो ज है, न कि ग। ये मैंने आपको जब साउंड पहला वीडियो बताया था उस वक्त मैंने ये चीज़ आपको डिस्कस की थी। तो जीन, ज के ऊपर ई की मात्रा लगी, जीन। ज के ऊपर ई की मात्रा लगने से यहाँ पर प्रेशर पड़ रहा है और ये जीन हो रहा है। नेक्स्ट देखिए आप EA।
अब जो ई ए जो रह रहा है इसमें भी बड़ी ई की साउंड देखी जाएगी। और आप देखिए इसको ई ए टी, देखो ई और ए आया वर्ड में, ई ए आते ही आपको इसको क्या पढ़ना ई, और ये पीछे का टी जो है वो ट के रूप में पढ़ा गया, तो ईट, पी ई ए, तो प ई की मात्रा लग गई पी, बी ई ए टी बीट, ब के ऊपर ई की मात्रा चढ़ गई और ये पीछे वाला टी ट के रूप में बीट, डी ई ए एल, ई आ गया, देखिए बच्चों ई आते ही हमें बड़ी ई की मात्रा लगानी है, ड के ऊपर डील, राइट। तो इस प्रकार से आपको पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है। जो वर्ड पढ़ना नहीं आता है उसके ऐसे टुकड़े कीजिए और उसको पार्ट में करके साउंड देखकर पढ़िए आप उसको। नेक्स्ट हमारा है ई पर ही अगला रूल, जो कि आपके सामने ये रहा। वहाँ पर ई जो था वो एक तो बीच में आ रहा था और एक लास्ट में आ रहा था। इस प्रकार के पिछले जो फर्स्ट रूल था ई के साउंड में इस प्रकार से आ रहा था, लेकिन अब देखेंगे हम ई जो है डबल ई के रूप में एक साथ देखा जाएगा और वहाँ पर भी इस ई के साउंड को बड़ी ई के रूप में पढ़ा जाएगा। देखिए जैसे बी डबल ई, तो ब ई की मात्रा लग गई बी, बीप, ये ब या ल, ब्ल ई की मात्रा लगी तो ब्ली, और ये डी को ड, ब्लीड, ये ग और र, गर, ई की मात्रा लगी ग्री और ग्रीन, नीडल एन के साथ डबल ई, नी ड और पीछे वाला ल, नीडल। तो आप देखेंगे इस प्रकार से हमने यहाँ पर ई के कुछ साउंड के एग्जाम्पल पढ़े और आपके सामने मैं ये असाइनमेंट रख रहा हूँ, इसका पीडीएफ आपको मिलेगा जिसमें कि आपको बहुत सारे ई के एग्जाम्पल के वर्ड मिलेंगे, इन सब में ई का साउंड आएगा। तो यू हैव टू रीड दीज वर्ड्स इन राइट प्रोनाउंसिएशन। तो आप देखेंगे यहाँ पर कुछ वर्ड है, थीम, कंप्लीट, ईजी, सी, जो भी ऊपर रूल बताए उनके अकॉर्डिंग ही आपको इनमें लेटर मिलेंगे। ये टी, ईच, हील, हीट, लीड, लीफ, ये मील, मीन, ये रीड, सील, बीच, चीप, चीट, क्लीन, ड्रीम, ईगर, ईगल, ये ईगर, ये ईगल ल, इसके पीछे ल आ रहा है, रीच, पीच, स्नेक, स्पीक, स्टिल, टीच, टीज, ट्रीट, वीट, प्लीज, बी, सी, बीप, डीप। देखिए बच्चों ये सारे ई वाले वर्ड है। हम कंप्लीट करते हैं इसको, फीड, फील, फीट। आप सब देखोगे यहाँ पर जो भी ऊपर रूल डिस्कस हुए वो सारे ही उस प्रकार से आपको ये वर्ड मिलेंगे। फ्री, जीप, ये क के साथ बड़ी, कीप, के एन, यहाँ पर इस एन को शांत रहता है, ये सॉरी ये के नहीं पढ़ा जाता, ये के जो है यहाँ पे साइलेंट रहता है, इसमें केवल एन के साथ बड़ी लगानी है। तो ये क्या, नी, यहाँ पर इस के को नहीं पढ़ा जाएगा, नी मीन्स घुटना। मीट, नीड, पीक, पील, रीफ, रील, सीड, सीक, सीम, सीन, ट्री, ट और र के ऊपर ई की मात्रा तो ट्री, वीड, वीक, वीप, अग्री, ए जी आर डबल ई, अग्री, ब्लीड, ब और ल ई की मात्रा ब्ली और ड, ग्रीन, ग्रीट, क्वीन, मैंने कहा था क्यू हमेशा फॉलो करता है यू को, तो क्वीन, शीप, स्टेट, ये स और ट दोनों साथ में आए तो आधा स और ट, फिर ई की मात्रा टी और पीछे वाला टी ट हो गया। स्लीप, स्पीड, स्टिल, स्वीप, स्वीट, टीथ, ट्री, ट्वीट, व्हील, कॉफ़ी, फ्रीज, नीडल, स्नीज, स्पीच एंड स्ट्रेट। तो डियर स्टूडेंट्स, आपके लिए जो असाइनमेंट है पीडीएफ के रूप में भी उपलब्ध रहेगा, आपको ग्रुप में मिल जाएगा। सो टुडे वी हैव डिस्कस्ड साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट ई।
आई होप आपको समझ में आया होगा। आपको भी इसी तरह से प्रैक्टिस करनी है, वर्ड्स को बार बार पढ़िए और यही एक तरीका है आपकी इंग्लिश रीडिंग को बेस्ट और मजबूत बनाने का। तो आप इसको वापस से वीडियो को देख लेना और जो भी वर्ड का साउंड आपको समझ में नहीं आया है उसको आप एक बार फिर से देखकर सुन के प्रैक्टिस करोगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली कक्षा में।